इस हेयर कंडीशनर को बनाने के लिए मैंने 1 केजी कच्चा आंवला लिया है, जिसे मैंने 20-25 मिनट तक पानी में बॉइल्ड कर दिया है। इसके बाद मैंने इसके सारे सीड्स निकाल लिए हैं और धूप में इसे 5-6 दिनों तक सुखाया है। जब ये अच्छे से सूख जाता है तो आप इसे स्टोर कर सकते हो। देखिए यहाँ मेरा ये आंवला बिल्कुल अच्छे से सूख गया और बिल्कुल खनकती हुई आवाज़ आ रही है। आप चाहे तो बाज़ार से भी खरीद सकते हैं, लेकिन घर में बनाने पर इसकी बात ही कुछ और होती है। 1 मुट्ठी लेकर मैंने पानी में 10 मिनट तक बॉइल्ड किया है, फिर ठंडा होने दिया है और इसे स्ट्रेन कर लिया है। जो बचा है आंवला उसे आप रीयूज़ कर सकते हैं। तो ये जो पानी है ना, ये बिल्कुल नेचुरल कंडीशनर है जो आपके बालों को नॉरिश करेगा, हेयर फॉल को रोकेगा, ग्रे हेयर को आने से रोकेगा। हफ्ते में 1 बार इसे इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। शैम्पू करने के बाद अच्छे से पानी से धोने के बाद इसे रिंस कीजिए इस पानी से अपने हेयर को, स्कैल्प को।